फैक्ट नंबर 1, भेड़ फोटो में एक दूसरे को पहचान सकती हैं। फैक्ट नंबर 2, धरती पर सिर्फ चींटियों का बोझ 1 अरब टन से ज्यादा है। फैक्ट नंबर 3, हर साल शीशे से टकराने से 1 अरब पक्षी मरते हैं। फैक्ट नंबर 4, अमेरिका में हर रोज 2 करोड़ मुर्गे खाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 5, मेल मच्छर शाकाहारी होते हैं। फैक्ट नंबर 6, तेंदुए एक ही पोजीशन में 8 घंटे तक रह सकते हैं। फैक्ट नंबर 7, किंग कोबरा सांप का 7 मिलीलीटर जहर 20 आदमी और एक हाथी को मार सकता है। फैक्ट नंबर 8, ब्लैक सोलो इकलौती ऐसी मछली है जो अपने साइज से डबल साइज की मछली को निगल सकती है। फैक्ट नंबर 9, चीते। फैक्ट नंबर